रात के 2 बजे मैं अकेला ट्रक चला रहा था। रास्ता सुनसान था और धुंध इतनी थी कि 10 फीट दूर भी कुछ नजर नहीं आ रहा था। अचानक ट्रक की हेडलाइट अपने आप बंद हो गई। मैंने ट्रक रोका और नीचे उतरकर बोनट खोला ही था कि किसी ने कान के पास फुसफुसाया, बोनट मत खोल। मैं यहीं खड़ा हूं। पीछे देखा तो कोई नहीं था। डर के मारे भागकर ट्रक में बैठा तो देखा ड्राइविंग सीट पर कोई बैठा था, ठीक मेरी शक्ल